नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है महेश और स्वागत है आपका मेरे चैनल माही द टेकी पर। तो दोस्तों आज थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो बना रहा हूँ। तो हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे कि नॉइसफिट जो इंडियन ब्रांड है या नहीं है, तो उसी को लेके मैंने थोड़ी रिसर्च करी और वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करके अपना प्यार मुझे देते ही रहें। तो दोस्तों बात करते हैं नॉइसफिट की। जी हाँ, तो ये एक 100% इंडियन ब्रांड है। लेकिन जो हम इंडिया चाइना का सेंटीमेंट चलाते हैं कि चाइनीज़ हमें यूज़ नहीं करना, वो नहीं करना, लेकिन आप सब लोग यूज़ तो चाइनीज़ वॉच ही कर रहे हैं। जी हाँ, जो वॉच है वो इंपोर्ट होती है, मैन्युफैक्चर होती है चाइना में। यहाँ पे जो है हमारे दो इंडियन भाई खत्री ब्रदर्स, उन्होंने इस वॉच के लिए जो अपना ब्रांड निकाला है नॉइसफिट। सारी वॉच की जो R&D होती है, टेस्टिंग होती है, मैन्युफैक्चरिंग होती है, वो सारी चाइना में होती है। उसके बाद वॉच जो है इंडिया आती है। इंडिया में आने के बाद ये वॉच को सेल किया जाता है। जी हाँ, तो अगर आप बात करें, मैं एक रफली एस्टिमेट बता रहा हूँ आपको, मुझे कोई पूरी इतनी नॉलेज नहीं है कि कितना पैसा यहाँ पे रहता होगा। तो अगर समझ लो 5,000 घड़ी की कीमत है तो 2 से 2,500 तो कम से कम चाइना ले रहा होगा उसके। ठीक है, तो आधे पैसे तो आपके सीधे सीधे वहाँ चले गए। तो आप जो अपने दिल पे प्रेशर रख के चलते हैं इतना कि नहीं हमें चाइना को एक पैसा नहीं देना है, तो दोस्तों वो तो जा ही रहा है। ठीक है, उसके बाद जो बाकी मार्जिन है वो खत्री ब्रदर्स रखते हैं और वो पैसा इंडिया में रहता है। वही हम बात करते हैं अमेज़फिट है या MI है, इन कंपनी के केस में क्या होता है। जी हाँ, तो MI की अगर बात करें, उनकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इंडिया में ही है। पार्ट्स वहीं से आते हैं चाइना से, यहाँ पे आके फ़ोन असेंबल होता है, उसमें मेक इन इंडिया लिखा जाता है और आगे फ़ोन मार्केट में सेल किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे हम पार्ट्स नहीं बना रहे हैं उसके। तो इस केस में क्या होता है, अगर वही रफली में 5,000 रुपये का एग्जाम्पल होगा, 5,000 का है तो उसमें से यहाँ के जो स्टाफ को सैलरी मिलती है, रोज़गार मिलता है, एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है, वो उनको मिल रहा है MI की तरफ से। लेकिन जो सारा प्रॉफिट है और बाकी सारा पैसा जो लगभग आप 4,000 रुपये मान सकते हैं 5 में से, वो सारे का सारा चाइना जा रहा है। तो हाँ, अगर अब हम ये कंपैरिजन करें तो इंडियन ब्रांड होने की वजह से आधा पैसा लगभग हम यहाँ पे रिटेन कर रहे हैं, आधा ही चाइना को दे रहे हैं। लेकिन MI या अमेज़फिट के केस में अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे ज़्यादा पैसा चाइना की तरफ जाता है। तो देखिए, इसमें मैं आपको कहूँगा कि इतना निराश होने की ज़रूरत नहीं है इस बात को लेके, क्योंकि पूरी दुनिया की जो डिपेंडेंसी है चाइना पे बन चुकी है। चाइना ने क्या किया कि जब शुरू में अपनी दूसरे देशों की मार्केट में गया, तो फॉर एग्जांपल उसने वहाँ पे टेलीविज़न की मार्केट में एंट्री करी। तो टेलीविज़न की मार्केट में एंट्री करने के बाद उसने सबसे पहले तो वहाँ देखा कि जी 20,000 का टीवी मिल रहा है। ठीक है, उसने सीधा अपने टीवी 10-12 हज़ार में निकाल दिया। गवर्नमेंट की तरफ से कंपनी को फंडिंग होती रही, मतलब चाइनीज़ गवर्नमेंट अपनी फैक्ट्रीज को सपोर्ट कर रही थी, तुम बेचो। अब क्या हुआ कि हमारे इंडिया वाले टीवी दे रहे हैं 20,000 का और वहाँ चाइना वालों से जो माल आने लग गया हो गया 12,000 का, वो भी कुछ तड़कते भड़कते फीचर्स के साथ, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी में थोड़ा सा एडवांस है। तो यहाँ की कंपनी अब कब तक सर्वाइव करेगी? साल, 2 साल, 2.5 साल, इससे ज़्यादा नहीं कर पाएगी। सेल कम हो जाएगी तो प्रॉफिट्स कम होंगे। फिर क्या होता है कि अपनी कंपनियाँ जो हैं वो इन चीज़ की प्रोडक्शन बंद कर देती हैं, या वो खुद भी चाइना से इंपोर्ट करके माल बेचने लग जाती हैं। फिर क्या होता है, चाइना वाले अपना असली रेट वसूलने पे आ जाते हैं, जो कि आप इनके फ़ोन्स के प्राइसेस को भी देखिए अंदाज़ा लगा रहे होंगे। तो ऐसे ही इनकी स्ट्रेटजी होती है मार्केट कैप्चर करने की। तो सिमिलरली यहाँ पे भी यही हो रहा है। देखिए, इंडिया में पार्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, तो कोई भी स्मार्ट वॉच मेकर जो होगा वो वहाँ पे जाएगा ही जाएगा। अगर आपको चीप प्राइस में स्मार्ट वॉच बनवानी है, आप एप्पल ले लीजिए, नहीं तो सैमसंग ले लीजिए। देखिए, सैमसंग के भी पार्ट्स वहाँ पे बनते हैं, लेकिन क्वालिटी कितनी अच्छी देता है। एप्पल की तो क्वालिटी की बात ही अलग है, वो तो वैसे भी मुझे लगता है क्वालिटी से डबल पैसे ही वसूल कर रहा है। तो इसलिए आपको चीप वॉच चाहिए तो कहीं ना कहीं हमारी कंपनीज को भी चाइना का रुख करना ही पड़ता है, चाहे वहाँ से पार्ट्स ला के यहाँ असेंबल करें या फिर डायरेक्ट वॉच वहाँ से मंगाए, R&D सब करा के। तो दोस्तों मैं आपसे बस यही कहना चाहूँगा कि इतना दिमाग पे प्रेशर ना लें कि हमें चाइनीज़ चीज़ों का बहिष्कार करना है, क्योंकि आप डायरेक्टली मतलब देखें तो आप नहीं कर सकते उसका बहिष्कार। आप सैमसंग पे जाएं, एप्पल पे जाएं, तो वहाँ भी वहीं पे ही मैन्युफैक्चरिंग हो रही है चाइना में, तो पैसा वहाँ जाता ही जाता है। जो आप पे करेंगे उसका कुछ हिस्सा वहाँ जाएगा ही जाएगा। हमारी इंडियन कंपनीज ने भी काम शुरू कर दिया है, धीरे धीरे यहाँ स्टार्टअप्स लग रहे हैं। लेकिन जो 25-30 सालों से जो ये चाइनीज़ कंपनीज यहाँ घुसी हुई हैं, उनको निकालना इतना आसान नहीं है। धीरे धीरे अब मोदी जी के नेतृत्व में जो है फैक्ट्रीज़ यहाँ पे लगती जा रही हैं, फॉरेन कंपनीज़ भी यहाँ पे अब आ रही हैं। तो धीरे धीरे ये चीज़ पे हम आगे निकल जाएंगे ज़रूर चाइना से। तो देखिए, वो जो आर्टिकल आया था मैंने उसका लिंक शेयर किया हुआ वीडियो डिस्क्रिप्शन में, और यहाँ पे कुछ उसके स्क्रीनशॉट लगाए हैं। तो उनमें से एक मालिक जो है वो पायलट हैं, वो पायलट उन्होंने छोड़ के अपनी जॉब ये स्टार्टअप शुरू किया। और उसके बाद देखिए उन्होंने लिखा हुआ है कि चाइनीज़ मैन्युफैक्चरर्स के साथ टाई अप किया ताकि वो अच्छे से अच्छा बेस्ट ब्रांड बना सके, बेस्ट क्वालिटी के प्रोडक्ट्स इंडिया में लाकर उसे बेच सकें। और चाइनीज़ कंपनीज़ को उन्हें इसलिए चुनना पड़ा ताकि प्रोडक्शन की कॉस्ट कम हो चुके। और उन्होंने ऐसी कोई लोकल चाइनीज़ कंपनीज़ को नहीं चुना जो इस लाइन में बहुत पहले से ही थी, ODMs, उनको चुना ताकि क्वालिटी प्रोडक्ट्स वो इंडिया में भेज सकें, वो भी कम प्राइसेस में।
तो ये सारी डिटेल दोस्तों मैंने जो लिंक दिया है वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाके पढ़ सकते हैं और अपना ज्ञान बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आप मुझे अपनी राय ज़रूर बताएं, आप क्या सोचते हैं इस मुद्दे पे नॉइसफिट कंपनी के बारे में, या आपका कोई और क्वेश्चन है तो आप मुझसे ज़रूर पूछते हैं। अगले वीडियो में नया रिव्यू, नया कंपैरिजन लेके हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल पर। बाय बाय।